गैसकट के साथ नहीं वो तो सिर्फ गैसकट का ऑफ करवाना होगा ना। चल सर ठीक है बोलो जो है ना 100 साल पहले ये हम बड़ा कमीना इंसान है यानी कि बूढ़े बूढ़े जाके
खान उससे बाद मैं वेट करूँगा। दुकान मध्ये पण करा साधे दुकान मध्ये पण मार्केट में ज्यादा से पैदा नसतं त्रास पण तकना काढले हां साहेब दादा साहेब नाही तो साहेब किती आला पण साहेब हां प्रतिबोध केलं तिसऱ्या स्थानावर कशाची तवाय मशीन ठीक है वाइब्रेशन दिखाते हैं सारे एक ही साइज से जैसे बंद कर लो इसने वाला से सारी उसमें सारी ब्रांड होती पाले
इंशाल्लाह उम्मीद है पंजी तो साफ होनी चाहिए।
महंगा हो गया वो जाना पड़ेगा कैसे जाएंगे यार ये खास नहीं है ये मेन सही है ना ये फट गया इससे थले रख के करेंगे मेन फट गया बाबा ठीक है थैंक बाबा अच्छा क्या कर लेता ए दो क्या करना नहीं तो दो लगा एक जगह देख ले क्या नहीं लगा और क्या लगा ये ग्राइक आया हुआ किस्मत